उतरो नीचे, नहीं देता हो तो। तुम दोनों की ये हिम्मत, बाप किसी खेत का गाजर नहीं, मूली मूली। हाँ मूली। चुप रहो। तुम दोनों महाबलेश्वर गए थे, आज 3 दिन गायब रहे, आज मेरी इजाजत के बगैर। बंद करो ये ढोंग। हाय हाय, छुट्टन पुट्टन क्या हो गया मेरे बच्चों? कद्दू हुआ कद्दू कद्दू। हाय माँ सस्ते, देखो ना महाबलेश्वर कितनी ठंडी जगह है, बिना मफलर के घूमेंगे, इसीलिए बच्चों के सर में सर्दी समा गई। सर्दी नहीं, चर्बी समा गई, जूते पड़ेंगे तब पिघलेगी। तुम तो जैसे दुश्मन हो गए हो मेरे बेटों के। हाँ चलो जल्दी से माँ तुम्हारे सर में बाम मले, बिल्कुल ठीक हो जाओ। हाँ जरूर मलिए और पालने में सुला के लोरी गाइए। अरे मूंछ दाढ़ी निकलाई मुस्टंडों की, अभी तक अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते। दिन रात गाली गलौज करते रहते हो तो कैसे समझेंगे बच्चे? अरे बच्चों को तो प्यार मोहब्बत से समझाया जाता है। अरे चुप, तुम्हारे प्यार मोहब्बत ने क्या गुल खिला है? इस सामने बैठे हैं 2 नगीने। फिर हीरा है मेरे दोनों बेटे, हीरा। अब कर ही क्या सकते हैं बेचारे, जब बाप ही को उन पर फेंट नहीं। फेंट? क्या नहीं? अरे फेंट यानी भरोसा, अंग्रेजी नहीं समझता? अरे अंगूठा छाप, फेथ बोलो, फेथ अंग्रेजी के टांग क्यों तोड़ती हो? अरे वही मतलब था मेरा, तुम एक बार इन्हें जिम्मेदारी सौंप कर तो देखो। अरे आपसे आप सुधर जाएंगे, नाम ऊंचा करके दिखाएंगे। हाँ तुम्हारे जितना ऊंचा करके दिखा। क्या कहा? अरे नहीं किया तो झाड़ू लगाना मेरे मुंह पर। ठीक है, तो एक नई झाड़ू मंगवा के रखना। नमस्कार बॉस, नमस्कार। नमस्कार। अब कई दिन से मोटा कंपनी के ऑफिस में नहीं आए बॉस। हाँ दूसरे कंपनी में उलझा हुआ, तो बात क्या है? एक जरूरी कागज पर सही करना है। लो। अरे लाओ। अब क्या किया मेरे बच्चों ने? इन दोनों को जिम्मेदारी सौंप रहे हो। जरा मैनेजर जी, आज मैं दस्तखत कर देता हूँ, कल से ये दोनों लड़के तुम्हारे बॉस हैं। नमस्कार बॉस, नमस्कार। गुड मॉर्निंग सर। नमस्कार।